अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका भाई मोहम्मद सिफ कादरी। 2025 से लेकर 2026 का एंड जा रहा है। इस टाइम तक जो सबसे ज़्यादा प्रोप ट्रेंडिंग में होल सेल आइटम जा रहा है, लबड़ के लिए, कनौर के लिए, पाइनएप्पल के लिए, इंडियन लोडेड पैरट भी के लिए, और जिनके पास नायाब किस्म के एग्स होते हैं, छोटा एग्स हो, इसके साथ 3 ट्रे आती हैं। एक ट्रे इसके अंदर लगी है 33 अंडों वाली, एक ट्रे ये है 12 अंडों वाली, एक ट्रे ये है 73 या 76 एग्स वाली। इसका जो डिस्क्रिप्शन है वो मैं साथ अटैच कर दूंगा। 1 से 2 फिल्टर हम साथ फ्री देते हैं। ये वाला जो कवर करता है आपको चूजों को पानी में गिरने से बचाने के लिए। डीसी आप इसको 12 वाट पर चला सकते हैं, आप इसको 220 वाट पर चला सकते हैं। पानी वाला बर्तन इसके साथ है, फिर वाला बर्तन इसके साथ है, शावर बोतल इसके साथ है, कैप इसके साथ है। अंदर देख रहे हैं इसके ह्यूमिडिफायर सिस्टम लगा हुआ है और सेंसर इसके अंदर 2026 और 2027 का अपग्रेड मॉडल है। ये खाली ये आप इसके फिल्टर नहीं देखना, इसका बोर्ड भी आपने देखना है, हर चीज इसकी देखें। इसकी जो सी बॉडी है पहले एबीएस में आती थी, अब इसकी जो सी बॉडी है वो एबीएस प्लस पीई दाने के अंदर आ रही है। अल्हम्दुलिल्लाह इसकी टर्निंग ट्रे चेक करें, बिल्कुल स्मूथली अंडा आपका पूरा रोल होगा, पूरा टर्न करेगा, आपस में लगेगा नहीं। ये जो 3-4 लाख ब्रिसिया की मशीन है उसकी कापी है। अब आ जाए हमारे नंबर्स की तरफ। कोई हमारा चाचा मामा ताया आपको फ़ोन करे, हमारा ब्रोकर बन के फ़ोन करे, रीसेलर बन के फ़ोन करे, हम उसके ज़िम्मेदार नहीं है। हम होलसेल में माल ज़रूर देते हैं पर हम किसी की जिम्मेदारी नहीं लेते। 0304 दफ़ा 444 911 है। अगर आपको एक नंबर इनक्यूबेटर्स चाहिए हो, जन्म चाहिए हो और आफ्टर से सर्विस भी चाहिए हो और आपको वारंटी चाहिए हो, अल्हम्दुलिल्लाह 3 से 1 साल की वारंटी डिपेंड करता है कि आप मॉडल कौन सा ले रहे हैं। ये सारे मॉडल्स हमारे पास अवेलेबल हैं। और दूसरा, इधर आओ बच्चे, ये देखो, ये दोनों एक ही तरह के मॉडल है। ये भाई ने तकरीबन मुझसे 6 महीने पहले रब्ता किया था कि हसीब भाई मुझे यही वाला मॉडल किसी शहर से 14,000 रुपये का मिल रहा है, आप मुझे 19,000 या 18,500 क्यों दे रहे हैं। मैंने उससे बहस नहीं की, मैंने कहा जनाब आपको जहाँ से बेहतर लगता है वहाँ से परचेज करें। अब मेरे पास आए, आप देखें मेरा जो मॉडल है ये वाला वो मॉडल है जो उसने सस्ता मार्केट से लिया। दोनों पे वुरंग प्रिंट है। ये डिज़ाइन का देखें, ये पुराना मॉडल है जो कि सस्ता बिक रहा है। ये वाला हमारा नया अपग्रेड मॉडल है। ये देखें दोनों एक ही तरह के हैं। ज़ाहरी तौर पर बॉडी की बिल्ड ये एबीएस है, ये एबीएस प्लस पीई दाना है और इसके ऊपर प्रॉपर तौर पर वेंटिलेशन के ऑक्सीजन के सुराख मौजूद हैं। ये देखें, एक ये है, एक इसके साथ है कैप, इसके साथ ये एक्सेसरीज के साथ आती हैं। प्रॉपर तौर पर इसकी अपनी फिटिंग है। अब आज जो नीचे मार्केट में सस्ता इनक्यूबेटर बिक रहा है, ये देखें ड्रिल मशीन के साथ, ड्रिल मशीन के साथ किसी ने इस पर सुराख करके ये इसकी कापी बनाई गई है। इसकी कापी, ये प्रॉपर ऑक्सीजन का सुराख है। एज अ ब्रूडर जो लोग ग्रे पैरेट का, मकाऊ का बच्चा पालना चाहते हैं, फुली ऑटोमेटिक चीज चाहते हैं, उनके लिए एज अ ब्रूडर भी कामयाब है। इसके अलावा हमारे पास एक से बढ़कर एक, और इसके अंदर 3 से 4 मॉडल्स मौजूद हैं और 3 से 4 साइज मौजूद हैं। ये देखें, ये भी दिखाओ बेटा, वो ऊपर वाला भी दिखाओ। ये आपको बाकी हम आपको 1 बाय 1 डे बाय डे की जो डिटेल वीडियो है ना वो हम आपको डेली अपडेट किया करेंगे। इसके हवाले से अगर आपको एक नंबर चीज़ चाहिए, क्वालिटी वाली चीज़ चाहिए, तो 0304 दफ़ा 444 911। वस्सलाम।